हे गाइस, इट्स अ लवली गुड मॉर्निंग एंड हैप्पी संडे। कैसे हो आप सब लोग? आशा करते हैं कि सही हो। तो आई एम इन अ हरी, क्योंकि हर बार की तरह मैं हो चुका हूँ लेट। सब पहुँच चुका है ग्रेविटी में। तो आज का जो ब्लॉग है वो बेसिकली है 97 ऑक्टेन का एनिवर्सरी के ऊपर। उन लोगों का 4th एनिवर्सरी है। सो हैप्पी एनिवर्सरी टू 97 ऑक्टेन। पीछे है सोबिक एंड वो जा रहा है आज मेरे साथ ऑप्टिमस में। एंड सो दैट आज एक साथ ही हम लोग जाएंगे। बहुत दिन बाद ऑप्टिमस का काउल भी खोला। तो चलो गाइस, ज़्यादा यहाँ पे बात ना करके निकलते हैं। लेट्स गो गाइस। तो गाइस, आज का राइड हो चुका है शुरू। हम भरा रहे थे पेट्रोल, तो पेट्रोल भरा लिए। अब सीधा जाएंगे। सब आ गया है, सब आगे खड़ा है। तो लेट्स गो गाइस। यहाँ से दिखा रहा है 3 मिनट। तो लेट्स गो गाइस। ऑलमोस्ट ये डेट कैमरा हो चुका है ऑन। एट द इवेंट ग्राउंड सून। सिग्नल मिल चुका है।
করবেন না প্লিজ, হাতটা সরিয়ে, এখান থেকে হাত সরিয়ে প্লিজ, কেউ লিড করবেন না কেউ। Please clear the supervising track. तो बस गाइस यही तक था आज का इवेंट का मेरा वीडियो, क्योंकि मेरा थोड़ा काम है इसलिए मैं जल्दी निकल गया वहाँ से। तो सॉरी सबसे, मैं जिन लोगों से मैं वेट आज नहीं कर पाया, एंड जिन लोगों से वेट हुआ बहुत अच्छा लगा गाइस। एंड हैप्पी एनिवर्सरी वंस अगेन टू 97 ऑक्टेन। एंड ये एक तो ओपन इवेंट था, एंड ओपन इवेंट में क्या होता है कि आप किसी को भी, कोई भी आ सकता है, तो उसमें मैनेजमेंट करना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। सो बहुत अच्छी तरीके से ये लोग मैनेजमेंट भी संभाला, तो थैंक यू एंड बेस्ट ऑफ लक गाइस। तो गाइस चलो यहाँ से और कुछ ज़्यादा तो है नहीं, तो चलो सीधा घर चलते हैं और बाकी का ब्लॉग वहाँ पे ही एंड करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, लेट्स गो गाइस। मैं तो बीच में ही आ गया, मेरा थोड़ा काम है इसलिए मैं जल्दी आ गया। तो बाकी का ब्लॉग तो वहाँ पे बहुत सारा सुपर बाइक्स आया था, जो हर एक इवेंट में होता ही है, और हम लोग हमेशा से ही बोलते हैं कि सुपर बाइक का फ़ैन है। लेकिन वहाँ पे मैनेजमेंट में कुछ लोग गाना वाना बैकग्राउंड में बजा रहा था, तो मैं पता नहीं बोल नहीं सकता कि कितना हम सुपर बाइक साउंड उसमें इंक्लूड कर सकें। तो देखते हैं, अगर कॉपीराइट नहीं मिला तो पूरा ही हम डाल देंगे, ठीक है। तो चलो गाइस, वीडियो यहाँ तक कि मैं घर पहुँच चुका हूँ,
मेरा थोड़ा काम भी है तो मैं थोड़ा जल्दी में भी हूँ। तो बहुत अच्छा लगा इवेंट में जाके उन लोगों को फिर से एक बार हैप्पी एनिवर्सरी गाइस। एंड चलो गाइस, ब्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।